الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفينا وحبيبنا وحبيب ربنا وحبيب ربنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا وأرواحنا وأجسادنا وملجأنا ومقوانا وأولانا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الصلاة ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بري اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وسلم عليه الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين الله رب العزت کی حمد و ثنا کے بعد نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں ہدیہ درود و سلام پیش کرنے کے بعد اللہ رب العزت کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ خالق کائنات نے ہمیں یہ جمعۃ المبارک کی سعادت نصیب فرمائی. ہم رب کی بارگاہ میں یہ دعا کرتے ہیں کہ اے ہمارے رب، اس جمعۃ المبارک کی صدقہ اور وسیلہ جلیلہ سے ہمارے گناہ خطا معاف فرما اور آئندہ ہمیں گناہوں سے بچنے کی طاقت اور توفیق عطا فرما. احباب ذی‌الوقار، گزشتہ جمعۃ المبارک پہ میں نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ان کے واقعات میں سے ایک واقعہ پیش کیا تھا. پھر اس کے بعد میں نے یہ کہا تھا کہ قربانی کے حوالہ سے انشاءاللہ عز و جل چند باتیں آپ کے سامنے گوش گزار کرنے کی جسارت حاصل کروں گا کہ قربانی جو ہم دیتے ہیں یہ کیا ہے اور قربانی کی حیثیت کیا ہے، کیا قربانی سنت ہے، واجب ہے، فرض ہے یا مستحب ہے. اس حوالہ سے اور قربانی کس نبی کی سنت ہے، انشاءاللہ اس پہ چند باتیں گوش گزار کروں گا. ویسے تو منڈے اور ٹیوزڈے والے دن جو الحمدللہ جو درس دیا جاتا ہے فقہی مسائل پہ، تو اس پہ میں نے الحمدللہ قربانی کے حوالے سے چند باتیں گوش گزار کر دی تھی. قربانی جو ہے یہ ہر صاحب نصاب پہ، بالخصوص صحیح العقیدہ جتنے ہیں، جتنے مسلمان ہیں، مسلمان ہونا اس کا عاقل اور بالغ ہونا اور آزاد ہونا، اس میں یہ سارے شامل ہیں. یعنی عاقل، بالغ، عقل رکھنے والا ہو، باشعور ہو،
पहले तो कंडीशन है वो मुसलमान है, मुसलमान के बाद आकिल और बालिग और आजाद हो, गुलाम ना हो, आजाद हो, तो इन अशहास पे कुर्बानी वाजिब है जो साहिब निसाब है। साहिब निसाब के हवाले से पहले आप इसकी थोड़ी सी तारीफ सुन लें कि मैं जो बहार शरीयत, कानून शरीयत, इसके अलावा और भी जितनी किताबें हैं जो रद्दुल मुख्तार, दरुल मुख्तार, उनके हवाले से मैं आपके सामने इस इबारत पेश करना चाहता हूँ, वो समाप्त करें कि मखसूस जानवर को मखसूस दिन में बनियत तकर्रब, यानी तकर्रब इलाही, तकर्रब तकर्रब करीब को कहते हैं, तकर्रब क्या किस कहते हैं, करीब, तकर्रब इलाही जिबा करना कुर्बानी है, यानी कि मखसूस जानवर को मखसूस अयाम में, मखसूस अयाम में, ये मैं आपके साथ साथ तशरीह भी कर दूँ, थोड़ी सी गोश गुजार कर दूँ, जो लफ्ज आया है मखसूस जानवर, उसमें जानवर की एज है, इस तरह से बकरे की एज है 1 साल, गाय की 2 साल है, ऊँट की 5 साल है, तो ये मखसूस जो जानवर है, और इसमें काफ़ी आप उलमाए इकराम से सुनते रहते हैं, यकीनन सुनते रहते हैं यूट्यूब पे या उलमाए इकराम से सामने बैठ कर, तो मखसूस दिन को कौन से हैं कि जिस दिन हम ईद करते हैं, ईद हम किस दिन करते हैं, 9 ज़िलहज को, 9, 10 और 11, यानी 3 दिन जो है ये कुर्बानी हम दे सकते हैं, मखसूस दिन हो गया तकर्रुब इलाही, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए, अल्लाह का कुर्ब हासिल करने के लिए जो जानवर ज़िबा किया जाता है उसको अधिया, यानी अलिफ दौद हाया, अधिया लफ्ज़ दौद अगर पढ़ा जाए, अधिया या कुर्बानी कहते हैं। कुर्बानी वाजिब होने की शर्त क्या है, मैंने जो अभी बयान की है, मुसलमान होना, गनी होना, यानी मालिक निसाब होना, जो पैसेदार है ना साहिब निसाब हो, तो उसमें मुसलमान वो सबसे वो लिस्ट में है, मुसलमान और आकिल और बालिग होना, आज़ाद होना, ये जितने भी हैं इन पे कुर्बानी साहिब निसाब होने की वजह से वाजिब है। अब साहिब निसाब की तारीफ सुन लें, क्योंकि साहिब निसाब जो है हमारे जहन में जो हम ज़कात देते हैं वो साहिब निसाब वो शख्स है जो ज़कात देता है, फितरा देता है। अब इसकी तारीफ मुकम्मल सुन लें, फिर उसके बाद इंशाअल्लाह इसकी जो है वो तशरीह करूँगा। यहाँ मालदारी से मुराद वही है, मालदारी यानी पैसे के लिहाज से वही है जिससे सदकाए फितर वाजिब होता है, जिससे यानी जैद बकर अमर कोई भी है जो जिस पे सदकाए फितर वाजिब होता है, जो शख्स 100, 200 दिरहम या 20 दिनार का मालिक हो और हाजत असलिया के सिवा किसी ऐसी चीज का मालिक हो जिसकी कीमत 200 दिरहम हो, वो गनी है, वो गनी है, उस पर कुर्बानी वाजिब है। अब इसकी मैं थोड़ी सी मिसाल आज पेश कर दूं, मिसाल के तौर पर साहिब निसाब किया कौन शख्स है, अब दूसरे अंदाज में सुने जो उलमाए इकराम आम फहम अल्फाज में, यानी आसानी जिसमें पैदा रखी गई है, आसान लफ्जों में जो बयान करते हैं वो ये है कि जिसके जिस शख्स के पास साहिब निसाब कौन है, जिसके पास 7.5 तोले सोना या 52 तोले चांदी या इसके अलावा तजारत का वो माल कमाया हुआ जो 52 तोले चांदी जितना पैसा उसके पास मौजूद हो, तजारत का माल कमाया हुआ उसके पास से वो मौजूद हो, तो वो साहिब निसाब है, समझ गया, वो साहिब निसाब है। और इसमें एक और मसला भी है, ये तो 3 चीजें आगे जो हदीस में जो फिकह के अंदर मौजूद हैं, रवायात के अंदर मौजूद हैं। एक शख्स वो है कि जिसके पास 1 तोला या 2 तोले सोना है, चांदी भी उसके पास थोड़ी सी मौजूद है या उसके पास थोड़े से पैसे मौजूद हैं, यानी कि 7.5 तोले सोना भी मुकम्मल नहीं है और 52 तोले चांदी भी मुकम्मल नहीं है, इतनी रकम भी उसके पास नहीं है, ये एक एक करके बता रहा हूँ कि जो उसकी कीमत उसका पैसा जो 52 तोले चांदी जितना हो जाए, मसलन पाकिस्तान के लिहाज से 80-90 हज़ार रुपया इन दिनों में,
इसलिए मैं आपको बता दूं। अच्छा, इन तीनों में से इसके पास ये तीनों मुकम्मल नहीं है, थोड़ा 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 करके उसके पास ये चीजें मौजूद हैं। अब एक तोला सोना होने की वजह से, थोड़े से पैसे होने की वजह से, चांदी उसके पास हो या ना हो, हो या ना हो, बेशक एक अंगूठी ही उसने क्यों ना पहनी हो, एक चांदी की जो बताई गई है उलमा इकराम बताते हैं, अगर ये तीनों चीजें थोड़ी थोड़ी करके उसके पास थोड़ी थोड़ी मिकदार में मौजूद हैं, तो इन तीनों को मिलाकर अगर इनकी कीमत 52.5 तोले चांदी जितनी कीमत का पैसा बन जाए तीनों को मिक्स करके, तो वो साहिब निसाब है। तो वो ये बड़ी बारीकी में आपको बता, तो वो साहिब निसाब है कि जो साहिब निसाब हो उसमें कुर्बानी वाजिब है। आगे एक और मसला है, उस पर आ जाए। जो दिरहम दिनार की बात की है मैंने, ये सोना चांदी के हवाले से मैंने आपको बताया, इसमें ये सारी चीजें मौजूद हैं। अच्छा, एक और मसला ये है कि ये साहिब निसाब जो शख्स है, साहिब निसाब के पास माल भी है, पैसा भी है, यानी पैसा भी है, सोना भी है, चांदी भी है, ये सारी चीजें उसके पास मौजूद हैं, तो उस पर क्या है, कुर्बानी वाजिब है। और इसमें इससे आगे मैं आपको बताता हूँ जो लिखा हुआ है कि मकान या खानदारी का सामान जिसकी हाजत हो और सवारी का जानवर और खादिम, यही जो खादिम होता है, नौकर जिसको कहते हैं, और पहनने के कपड़े और उनके सिवा जो चीजें हों वो हाजत से जायद हैं। मिसाल के तौर पर मैं आपको बता दूं कि जो शख्स जिसके पास साहिब निसाब जो शख्स है उसका पूरा साल जब मुकम्मल होता है, उसके पास माल है, उसके पास सोना है या चांदी है, तो या उसके पास बैंक में पैसे सेव है, पाकिस्तान को यहाँ कहीं भी उसके नाम पे है, उसी के पैसे हैं, तो इतना अगर उसके पास पैसा है तो उस पे ज़कात वाजिब है, फर्ज है। ज़कात क्या है? फर्ज है। अब कुर्बानी में ये चीज नहीं है, कुर्बानी में साल का होना शर्त नहीं है, ज़कात का पूरा मुकम्मल साल होना वो क्या है, शर्त है। वो उसका साल होना मुकम्मल जरूरी है कि पास उसके पास 90,000 रुपया कैश हो, कोई छह ना हो, तो उस पे ज़कात क्या है, फर्ज है, ज़कात देना उसके लिए लाजिम है। अब इधर आ जाए साहिब निसाब कुर्बानी के हवाले से, कुर्बानी के हवाले से साहिब निसाब वो शख्स है, इसमें साल का मुकम्मल होना शर्त नहीं है। अगर मसल आखिरी हफ्ता ये रहता है कुर्बानी को, ईद उल अदहा को आखिरी अयाम रहते हैं, 3 दिन रहते हैं, बाकी 1 दिन रहता है, ईद वाला दिन ही क्यों ना हो, और जिस दिन कुर्बानी दे रहे हैं 3 दिन कुर्बानी आपको बता दे सकते हैं, यानी 10, 11 और 12, इन 3 दिनों के अंदर अंदर भी अगर उसके पास इतना पैसा आ गया है, किसी ने गिफ्ट दे दिया, किसी गवर्नमेंट की तरफ से आ गया, या किसी ने उसको इनायत कर दिया, या बच्चों ने दे दिया, वो पैसा 52.5 तोले चांदी जितना उसके पास हो गया, तो फौरन उस पे कुर्बानी वाजिब हो जाएगी, फौरन उस पे कुर्बानी वाजिब हो जाएगी। इसमें साल का होना शर्त नहीं है, ज़कात का साल का मुकम्मल होना क्या है, शर्त है। यानी ज़कात के पैसे आपने जमा किए, साल गुजरा, साल मुकम्मल होने से अगर 2 दिन भी बाकी है, 1 दिन भी बाकी है, साल मुकम्मल होने को 1 दिन भी बाकी है, और आपने वो पैसा पाकिस्तान में किसी जगह पे लगा दिया, आपने गाड़ी खरीद ली, आपने मकान खरीद लिया, अब वो सारा पैसा आपने दिया ज़कात, ज़कात नहीं रही, उसने पैसा लगा दिया, जमीन खरीद ली, अब वो जो जगह है उसको देखा जाएगा जब साल होगी, मेरी बात समझ है। यानी वो साहिब निसाब वो है जिसपे ज़कात फर्ज है, वाजिब है। इस कुर्बानी के सिलसिला में अगर किसी के पास इतना पैसा मौजूद है तो उसमें कुर्बानी क्या है, वाजिब है। अच्छा, कुर्बानी जो है ये सबसे पहले आपको, अब ये आपको मालूम है कि ये सुन्नत इब्राहिमी अलैहिस्सलाम है, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सबसे प्यारी सुन्नत है कुर्बानी देना। आदम अलैहिस्सलाम के दौर में आदम अलैहिस्सलाम ने भी कुर्बानी दी है, उस वक्त क्या होता था कि कुर्बानी ज़िबह करके किसी पहाड़ पे रख दी जाती थी या चटियल मैदान में रख दी जाती थी, अगर वो कुर्बानी वहां से उठा ली जाए, उस वहां से उठा ली जाए
तो वो कुर्बानी काबिल कबूल मानी जाती थी। जिसकी कुर्बानी वहीं पे पड़ी रहे तो वो कुर्बानी काबिल कबूल नहीं मानी जाती थी। अब इसको हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने प्रैक्टिकल करके बताया कि कुर्बानी क्या है। इसका खून कुर्बानी ज़िबह करके उसका खून जो निकलता है जानवर के जिस्म से, ये क्या है, इसका मकाम क्या है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या तकता है, क्या देखता है, इंसान के तकवे को देखता है। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कुर्बानी देकर जानवर को ज़िबह करके बताया कि ये यही तरीका असल है कि कुर्बानी को ज़िबह करके इसके गोश्त को तीन हिस्से कर दिए जाए, एक हिस्सा गुरबा का, एक रिश्तेदारों का, और तीसरा हिस्सा वो अपने लिए रख सकता है। ये नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जद्दियाना, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुकम्मल तौर पर अहदीस की रूह से ये बात साबित है, इस तरह का ये अमल करना ये कुर्बानी कहलवाता है। अब कुर्बानी के अंदर बहुत ज्यादा मसाइल है, ये मसला अहम मैं आपको बताने जा रहा हूँ, हो सकता है आपने पहले सुना न हो। कुर्बानी जो अहबाब देते हैं, अगर एक बकरा दिया जाए, एक कुर्बानी का बकरा दिया जाए तो एक ही फर्द देता है, एक शख्स कुर्बानी देता है, एक ही नाम पे होती है। अगर किसी ने, इसमें बहुत ज्यादा मसाइल है, ऊपर ऊपर से आपको बता रहा हूँ कि जो जरूरी है, तो अगर किसी एक शख्स ने कुर्बानी का बकरा दिया, दुम्बा दिया एक, तो उसने अपना हिस्सा डाला, सिर्फ अपना, एक ही नाम उसमें शामिल होगा, दूसरा नहीं हो सकता। उसने अगर दूसरे शख्स को बकरे की कुर्बानी में शामिल कर दिया, उसने कहा कि मेरे ये जितनी बच्चे हैं, बीवी है, उनके सारों की तरफ से ये कुर्बानी है, ये लाइट ऑन करने जो तक से, ये सारों की तरफ से कुर्बानी है, तो एक की भी कुर्बानी नहीं होगी, किसी की भी कुर्बानी नहीं होगी, एक शख्स की कुर्बानी होगी। अगर किसी शख्स ने बैल खरीदा तो उसमें सात बंदों को शामिल करेगा, तो जो सात बंदे होंगे उन सातों की तरफ से कुर्बानी काबिल कबूल मानी जाएगी। ये फिकी मसले हैं, ये मद्देनजर रखें। जो अगला मसला बताने जा रहा हूँ बहुत ज्यादा अहम जरूरी है। अगर किसी शख्स ने या दो भाइयों ने या तीन अहबाब ने या चार ने या एक ने या दो ने या तीन ने, मसलन दो की मिसाल ले लीजिए, दो जो सगी दोस्त हैं या भाई हैं या रिश्तेदार हैं, दो अहबाब ने, दो अशखास ने कुर्बानी का बैल खरीदा या ऊंट खरीदा, तो खरीदा उसमें उन्होंने सिर्फ दो ही हिस्से डाले, कितने कितने होते हैं, सात, बोलिए कितने होते हैं, सात, सात होते हैं। उसमें अगर दो ही हिस्से डाले तो बाकी कितने बचे, पांच बचे। अब पांच बाकी बचे हुए हैं या तीन शख्स हैं, तो उन्होंने तीन हिस्से डाले, बाकी चार बचे हुए हैं, तो चार ने खरीदी तो चार हिस्से हैं, बाकी तीन बचे हुए हैं। अब उन दो ने, तीन ने, चारों ने वो सात हिस्से मुकम्मल नहीं किए। मसलन एक ने दो दे दी, दो कुर्बानी दे दी, दूसरे ने भी दो दे दी, एक ने एक दे दी, इस तरह से करके सात हिस्से उन्होंने मुकम्मल कर लिए, तो फिर ठीक है। अगर किसी ने, जिन अशखास ने दो कुर्बानियां दी, बाकी पांच बची हैं, दो हिस्से डाले, या तीन दी बाकी चार बची हैं, चार दी तो बाकी तीन बची हैं, अगर जितनी कुर्बानियां बाकी बचेगी तो रद्दुल मुख्तार, दरुल मुख्तार, बहारे शरीयत, कानून शरीयत, फिका के अंदर ये बात लिखी हुई है, वो कुर्बानी काबिले कबूल सारों की नहीं होगी। आप समझ गए, यानी कि सात हिस्सों को मुकम्मल करना लाजिम मुलजुम है, जरूरी है। अगर उन तीनों ने, चारों ने सात हिस्से मुकम्मल नहीं किए तो उन तीनों की भी कुर्बानी दुरुस्त नहीं मानी जाएगी, नहीं मानी जाएगी। लिहाजा उन सात हिस्सों को मुकम्मल करना लाजिम मुलजुम है। इसे अगला मसला जो है, अल्हम्दुलिल्लाह हम सही अकीदा मुसलमान हैं, अहले सुन्नत वल जमात, ये वो जमात है जो मर्जी बंदा कहे, आप हदीस पढ़ के देख लें, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्लियर कट फरमा दिया, अहले सुन्नत वल जमात ये वो जमात है। इसकी तशरीह कर काफी लंबी बात हो जाएगी। अहले सुन्नत वल जमात ये कौन सी जमात है जो हम बैठे हैं, ये सिर्फ ये जमात नहीं है, ये जमात जो सहाबा-ए-कराम की जमात थी, उन्हीं के नक्शे कदम पर और हुजूर अलैहि वसल्लम जो बताया है,
उन्हीं के अहकाम के मुताबिक, शरीयत के मुताबिक चलने वाली सहाबा ने जो अमल किया है, प्रैक्टिकल माना है कौल और फेल से हुजूर अलैहिस्सलाम को, तो उनके अमल को देखते हुए, मद्देनजर रखते हुए जो अहले सुन्नत वल जमात हम उनके तर्ज जिंदगी पे चल रहे हैं, उनके कौल और फेल पे, उसको सुन्नी अल अकीदा कहते हैं। सही सही अल अकीदा सुन्नी, जो या रसूल अल्लाह कहने वाली जमात है, उस जमात को हुजूर अलैहिस्सलाम फरमाया ये नाजी जमात है। क्या ये नाजिया है, नाजी जमात है, वो जमात बख्शी हुई है, जन्नती है। अब वो अगला मसला सुना कुर्बानी का, जो हदीस मैंने सुनी है। कुर्बानी का मसला ये है कि अगर सात मसल बैल खरीदा, ऊंट खरीदा, तो खरीद कर अगर सही अकीदा मुसलमान ने किसी जो सही अकीदा शख्स नहीं है, जो हमें मुशरिक कहता है, या सहाबा कराम अलैहि रिदवान को भोकता है, अस्तगफुरुल्लाह, मेरी बात गौर से सुनना, या सईद अस्तिक पर के बारे में उसका अकीदा ठीक नहीं है, या सईदना अली करमल्लाहु ताला वजहुरी अहले बैत इतिहाद समेत खुलफा राशिदीन, इनके बारे में अगर एक यानी अहले बैत इतिहाद को मानता है हक चार यार का उसका अकीदा ठीक नहीं है, या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उसका अकीदा ठीक नहीं है, जो सहाबा कराम या कुरान हदीस हमें बता रहे उसके ऐन मुताबिक उसका अकीदा ठीक नहीं है, अगर हमने दोस्ती को देखते हुए, दोस्ती तो जायज नहीं है ऐसे शख्स के साथ, दोस्ती को देखते हुए, रिश्तेदारी को देखते हुए, अगर किसी ऐसे शख्स को उस में शामिल किया, तो सही अकीदा मुसलमान की भी कुर्बानी नहीं होगी। ये बात समझ लें, जो आप इर्द गिर्द हम कुर्बानी देते हैं ना, पैसे देते हैं, हम देखें कि हमारा भाई कौन सा शामिल, हमें मुशरिक तो नहीं कह रहा, हम या रसूलल्लाह कहते हैं, हमें मुशरिक तो नहीं कह रहा, अगर कह रहा है हमारा वो संगी बेली नहीं हो सकता, तो लिहाजा हमें सही अकीदा मुसलमान को ही कुर्बानी देनी चाहिए, पैसे देने चाहिए, जिस जगह पे वो लगते हैं उस जगह पे वो लगाए। इसमें काफी मसाइल हैं, बहुत ज्यादा मसाइल हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें ये जो मैंने बातें की हैं इस पे प्रैक्टिकल अमल करने की तौफीक अता फरमाए।